तो ऑफिस पहुँच के आज सबसे पहले मैंने मैगी बनाई थी और ये टमाटर प्याज मिर्च मैं अपने घर से ही लेकर आई थी। तो हम लोगों ने ऑफिस में मैगी मंगाई थी, लेकिन उस दिन हम खा नहीं पाए थे। हमने सोचा जिस दिन शिफ्ट चेंज होगी हम लोग उस दिन खाएंगे। तो आज मेरी शिफ्ट भी चेंज हो गई है और आज मेरे पास काफ़ी टाइम भी था। तो सुबह सुबह हम लोग ऑफिस आ गए थे और हम लोग घर से नाश्ता तो करके आते नहीं है क्योंकि जल्दी पिकअप हो जाता है। तो जिसकी वजह से आज हम लोगों ने ऑफिस में पहुँच के मैगी बनाई सबसे पहले। तो आज जो मैगी बना रही थी मैं सोच रही थी थोड़ा स्पाइसी बनाऊँ, इसीलिए तो मैंने इसमें ज़्यादा हरी मिर्च डाल दी थी। तो मैं नमक लाना भूल गई थी, जिस वजह से थोड़ा सा मुझे फीका फीका लग रहा था, लेकिन कोई बात नहीं, टेस्ट इसका काफ़ी अच्छा था। तो आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। और हाँ, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप लोग मुझे मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।